देखो ये लड़का पीछे से इस बैठे हुए आदमी का शूज पकड़ लेता है। फिर ये लड़का बैठे हुए आदमी को तेजधार डाले वाला चाकू देता है। तो लड़का चाकू को पकड़ लेता तो पहला लड़का इसके आगे शूज को करता और उसे कहता है कि दरमियान में से इसको काट दो। तो दूसरा लड़का इस शूज को चाकू की मदद से दरमियान में से काट देता है। पहला लड़का इस दूसरे लड़के से अपना चाकू ले लेता है और आधा शूज भी ले लेता है और उसे हाथ की मदद से थैंक यू कहकर चला जाता है। फिर दूसरा लड़का आधे शूज को नीचे फेंक देता है और अपने हाथ को अच्छी तरह साफ करता है और बाद में अपने पैरों में जराब को डाल लेता है और पैर को नीचे की तरफ लगाता तो उसे शूज नहीं मिलते और फिर ये खुद नीचे की तरफ देता तो आधा शूज कटा मिलता है। फिर ये लड़का अपने कटे शूज को देखकर हैरान हो जाता कि मैंने खुद ही इसे काट लिया। ये लड़का दूसरे लड़के को देखता तो तब तक वो भाग जाता है।